गुरुवीर भाई स्टंट करेंगे और उनके साथ ऐसा कुछ हो जाएगा, मैंने तो सोचा भी नहीं था। मैं 12 बजे के लगभग अपने खेत पर खजूरे खाने के मजे ले रहा था, तभी मेरे पास दोस्त का कॉल आता है कि अपने पास ही में गुरुवीर भाई आए हुए हैं। इसलिए हम ये सुनकर सीधे आ जाते हैं जहाँ गुरुवीर भाई आए हुए थे, पर यहाँ तो सिर्फ बहादुर घोड़ा ही था। लेकिन 2 घंटे इंतजार करने के बाद गुरुवीर भाई भी सुल्तान को लेकर आ जाते हैं। फिर हम सभी उनसे स्टंट करने की बोल देते हैं और वे मान भी जाते हैं। क्या गुरुवीर भाई निशु भाई की तरह स्टंट कर पाएंगे? चलो आज देख ही लेते हैं। गुरुवीर भाई व्लॉग शूट करने के लिए अपना मोबाइल दे देते हैं मेरे दोस्त को। फाइनली मैं भी पास से गुरुवीर भाई का स्टंट देख लूंगा। मैंने तो सोचा भी नहीं था कि गुरुवीर भाई से स्टंट नहीं हो पाएगा, क्योंकि वे हाईवे पर ही स्टंट करने लग गए थे और आसपास सही लोकेशन भी नहीं थी। लेकिन जब दूसरी बार स्टंट किया तो उनकी टीम के लोग बाल बाल बच गए। उनको वेट लगवाना था, इसलिए वे स्टंट नहीं कर पाते हैं। मिलते हैं नेक्स्ट व्लॉग में, तब तक के लिए जय श्री राम।